मिसेस राजेश्वरी त्यागराजन आज हमारे बीच में है और नोएडा के समुंदर में हमें ये एक तरह से अमृत वाला घड़ा मिला है। इनसे हमारा परिचय ज़्यादा पुराना नहीं है, लेकिन जैसे जैसे इनके बारे में हम जानते गए, वैसे वैसे इनकी प्रतिभा, इनकी जो जागरूकता है, इनके सामाजिक कार्य है या इनकी पर्सनैलिटी है, उसने हमें इतना इम्प्रेस किया कि आज हमें उनसे मिलने का सौभाग्य हमें मिला और हमने उन्हें इन्वाइट किया और उन्होंने बहुत काइंडली उसको सहर्ष स्वीकार किया। मैं मेरे कलीग विकास को रिक्वेस्ट करूंगा कि उनके बारे में दो शब्द बताएं। गुड आफ्टरनून एवरीवन, इट इज़ आर ऑनर टू रिसीव मिसेज राजेश्वरी त्यागराजन इन रेशम फैमिली। वी वर प्लीज टू नोट दैट मैम हैज़ अ जीन्स ऑफ फ्रीडम फाइटिंग मूवमेंट्स एंड सोशल वर्क फ्रॉम हर एंसेस्ट्रल। जिस ज़माने में महिलाओं की पढ़ाई की बात बहुत बड़ी बात थी, वहीं मैम केरला यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट ही नहीं बल्कि मनोविज्ञान और मेडिकल रिकॉर्ड मैनेजमेंट में एक्सपर्ट भी हैं। आपने सेंट्रल गवर्नमेंट सर्विस करके देश की सेवा की है और विदेश में भी कार्यरत रही हैं और रोटरी क्लब की प्रेसिडेंट भी रही हैं। शी इज़ फाउंडर एंड असिस्टेंट डायरेक्टर ऑफ त्यागराजन सेंटर ऑफ म्यूजिक डांस नोएडा। दिस इज़ फॉर इंडिया क्लासिकल डांस एंड म्यूजिक। She is VP of Society of Sports and Cultural Advancement SSCA also. This organization promotes unseen talent of Noida in arts, sports and cultural, especially in managerial communities. She is Vice President of Words Malayali Council, India Region. She is a theater and dubbing artist, a committed environmentalist, dedicated social activist and cultural program coordinator with a strong commitment to serving underprivileged youth and adults, including homeless, emancipated youth and special need groups. Awards and felicitations from Rotary Club Noida for managing new generation and interact clubs, best female Rotarian from RCN city. Felicitation from Rotary District Governor as Diamond President for the year of 2012 and 2013. Wow. Award from World Malayali Council India Region for the outstanding service of migrant laborers and underprivileged girls. Award from Shri Narayan Sanskriti Chetna Nyas and Shri Chitragupta Sabha Trust Ullar Sanskrit Sangathan. Harita Seva Mission Women of Wisdom Award on Women's Day and the Great India Place, Noida. Recognitions from school for my involvement with school environment program. Shankara School felicitation for the support to disabled kids, very committed to social work. She organizes several blood donation camps, medical camps, cancer awareness camps, etc. She is involved with the upliftment of the lesser privileged community, especially underprivileged girls of Noida's village, and promoting higher education. She is also associated with many student bodies, interact clubs, working on projects like tree plantation, polio camps, and specific projects for women and child empowerment. She is also associated with Childline and visit many schools, slums for counseling and awareness camps. She also provides books, stationeries, and other study materials to children of the lower economic classes. She provides woolen and school uniforms for the underprivileged. She also sponsors education in performing arts like Indian classical dance, Bharatanatyam in particular for the needy children. She also has been invited to give lectures in many forums, events. She regularly appears in TV talk shows, interviews in newspaper, etc. Very good. जितना टाइम पढ़ने में लगा मुझे तो दिमाग ही घूम गया कि इतना आप टाइम कैसे निकाल पाते हैं अपने उसमें। आप गवर्नमेंट सर्विस में भी थे, उसके बावजूद भी आप इतने सारी चीज़ें करते रहे, तो कैसे आप इतना टाइम निकाल पाए? हाँ जी, थैंक यू सो मच। पहले तो मैं आपको, आप सभी को एडवांस में ही धन्यवाद कहना चाहूँगी। और जैसे आपने पूछा,
टाइम देखो आज के जमाने में टाइम देना ही सबसे बड़ी बात है जी। वो मेरे बच्चे बड़े हो गए, उनके फैमिली सेटल्ड है, एंड जब से मैं नोएडा में हम लोग रहने आए थे 92 में जी, तब से मैं काफ़ी सारे ऑर्गेनाइजेशंस के साथ जुड़ी हूँ। घर चलाना तो हर औरत का काम है, और उसी के साथ हम बाकी लोगों के लिए कुछ कर सकते हैं तो दैट मेक्स या वो बहुत बड़ी बात है। एंड वो चीज़ मैंने मेरी मदर से सीखी है, एंड लकली मेरे हस्बैंड ने भी मेरे को काफ़ी सपोर्ट किया है। अगर वो कहते हैं कि नहीं तुम घर का ही काम देखो, क्योंकि हमारी अपनी इंस्टीट्यूट भी है, सिर्फ वही देखने का मतलब वो परमिशन नहीं देता देगा तो आई कॉन्ट डू ऑल दैट स्टफ। बट फिर भी ये बहुत बड़ी बात है कि आपने उन सबको मैनेज कैसे किया। मैनेज करना भी मेरे ख्याल से एक आर्ट है yeah. एक आर्ट है प्लस ब्यूटीफुल आर्ट। मैं कभी घर का कोई काम निगलेक्ट नहीं करती, मैंने कहीं भी जाना हो पहले घर का काम सारे कुछ निपटा के मैं बाहर जाती हूँ। बाहर भी जाके ऐसा नहीं कि आधे काम करके छोड़ के गई, नहीं, टाइम मैनेजमेंट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। टाइम मैनेजमेंट मैंने शुरू से करना सीखा है, इस वजह से भी मतलब एक ही जगह कई सारे इवेंट्स होते हैं, जैसे उसकी बहुत अच्छा शमीम जी को पता है कि किस तरीके की हमारी मैनेजमेंट चलते हैं। एंड मेरी मेन कॉन्सेंट्रेशन जहाँ रहती है कि लेस प्रिविलेज माइग्रेंट लेबर्स, रीज़न ये है कि उनके गलती तो नहीं है, वो गरीब घर में पैदा हुआ या उनको वो जो नॉर्मल स्ट्रीम में जो बच्चे हैं उनको वो सब नहीं मिल पा रहे जी। तो हम लोगों का कोशिश ये रहता है कि जिस तरीके से भी हम उनके काम आए जी, और हमने एक रिलेशन बनाया है बच्चों के साथ, वो हमारे साथ इतना फ्री रहते हैं कि इवन इफ दे आर हैविंग एनी काइंड ऑफ प्रॉब्लम दे आर ओपन टू अस, ग्रेट थिंग, दे आर ओपन इन द सेंस वेदर इट इज फिनेंशियल, whether it is family problem, whether there is any sexual harassment, anything, they are free to interact with us. ये बहुत important है, क्योंकि बहुत बार तो ऐसा होता है कि बच्चे अपने parents से ही अपनी family से ही इन चीज़ों को नहीं discuss करते हैं, और जिसके कारण कि कई तरह की गलत चीज़ें हो जाती हैं उनकी life में। बिल्कुल सही बोला आपने, जब बच्चों को counseling वगैरह के लिए जाते हैं तो तब बच्चे बोलते हैं कि मैम ऐसी चीज़ें बहुत बार हमारे साथ हुआ है लेकिन हम डरते हैं कि हमारे पेरेंट्स को बोलना। तो उसमें ऐसे जब 3-4 बच्चों से ऐसे कंप्लेंट आते हैं तो हम लोग बच्चों को बोलते हैं कि पेरेंट्स को बुला बुलाओ, देन वी अश्योर दम कि आप लोग डरो मत, आजकल इन सबका कानून है। और अब देखा जाए तो ज़्यादातर बच्चों के साथ जो ऐसे काम होते हैं ना वो रिश्तेदार ही करते हैं, रिश्तेदार एंड जो किराए पर रहते हैं मकान मालिक का जो भी है, जो भी इन्फ्लुएंसर, हाँ जो भी इन्फ्लुएंशियल है, क्योंकि ये तो इनको डर लगता है ना, इनको यही बोला जाता है कि किसी को बताना मत, किसी को बताओगे तो पापा को वो करेंगे, मम्मी को ये करेंगे, तो बच्चे नेचुरली डर जाते हैं। लेकिन वो कहीं ना कहीं हम लोगों ने हमारी बहुत छोटी कोशिश है, लेकिन हमें कई जगह पॉजिटिव वो रिफ्रेश पॉजिटिव मतलब बच्चे एकदम रिफ्रेश हो जाते हैं, बच्चों को लगता है कि हाँ समबडी इज देयर टू हेल्प अस। तो ऐसे छोटे छोटे काम करके और टाइम मैनेजमेंट, मैंने सबसे पहले वही बोला टाइम मैनेजमेंट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। अगर हम बचपन से ही बच्चों को टाइम टेबल क्यों बनाते हैं हम, टू मेक दम परफेक्ट, तो टाइम टेबल के साथ बचपन से ही बच्चों को ये सब शुरू करो तो वो एक अडल्ट होते होते काफ़ी सारी चीज़ें अपने आप मैनेज करना सीख लेगा। अच्छा मैम, जो भी कोरोना के बाद में जो सिचुएशन आ रही है या पिछले 4-6 महीने से चल रही, तो उसमें आप यूथ को क्या संदेश देना चाहेंगे? जैसे आपका एक जुझारू व्यक्तित्व रहा है तो आप यूथ को क्या कुछ स्पेशल संदेश देना चाहेंगे कि आने वाले टाइम से कैसे फाइट करें? देखिए कोरोना आएगा किसी को पता नहीं था, है ना, हम लोग बड़े आज़ाद मस्ती में हमारे टाइम कट रहे थे, लेकिन अभी यहाँ पे जितने यंगस्टर्स है काफ़ी सारे है, मैं इन सबको यही बताना चाहूँगी कि सेल्फ डिस्टेंसिंग बहुत ही इम्पोर्टेंट है, मास्क यूज़ करना उतना ही इम्पोर्टेंट है, एंड मास्क यूज़ करने के साथ साथ उसका डिस्पोजिंग भी उतना ही इम्पोर्टेंट है। क्योंकि शमीम जी ने हम लोगों ने बीच में एक वीडियो बनाने का भी हमने प्लान किया था कि हाउ टू डिस्पोज मास्क, शायद हमने वो किया नहीं है अभी, एक एपिसोड में डाला था गुजारिश, हाँ गुजारिश में, राइट। आजकल क्या होता है कि आप लोग अगर किसी को देखते हो कि उनके पास मास्क नहीं है, आप हमेशा अपने पास 2 मास्क एक्स्ट्रा रखो, और जितना आप लोग उनको समझाएंगे यंगस्टर्स वो जल्दी समझ पाएंगे।
और हमारे क्या है ना, थोड़ा समझाने के तरीका, अब हम एल्डर्स हो गए, थोड़ा हमारे डांटने वाली बात हो जाती है, इतना हम सीधे यही बताएंगे, थप्पड़ मारेंगे, वो करेंगे, ये करेंगे, मास्क पहनो, उससे नहीं चलता। यू शुड बी वेरी कॉर्डियल एंड एक फ्रेंडली अप्रोच करो, और जितने घर में रह सकते हैं उतने रहो, बहुत ज़रूरी है तो बाहर निकलो। अभी आप लोगों को सबको पता चल रहा है कि नया वायरस और निकला है, विच इज़ वेरी डेंजरस फॉर ऑल ऑफ अस। तो जिसको काम पे जाना है, देखो काम के बिना तो कुछ होता नहीं है, काम पे तो जाना ही जाना है, बट आफ्टर दैट व्हेन यू कम होम, थोड़ा सा अपने आप को भी सैनिटाइज करो, घर वालों से इन सैनिटाइज के सेशन के बाद ही मिलो, ये सारी चीज़ें हैं। मेन तो वही तीन चीज़ें जो प्रधानमंत्री ने बोला है वही करना है, बस बाकी अपने पर डिपेंड है कि हम कितने उस चीज़ को एग्जीक्यूट करते हैं। और जो इकोनॉमिक सिचुएशन चल रही है उसमें भी यूथ की कोई भूमिका हो सकती है? बिल्कुल, क्यों नहीं हो सकते। इकोनॉमिक सिचुएशन में मैक्सिमम अब खर्चे की बात है, हम लोग कॉमनली वही बात कर रहे थे, हर जगह समस्या है, वेदर इट इज़ फॉर फैमिली बिजनेस। देखो इतना बड़ा मॉल है, यहाँ पर भी हम लोग आते में वही बात कर रहे थे कि बहुत ही लोनली फील हो रहे, कहीं ना कहीं हमें भी अंदर से लग रही है कि यार ग्रेट इंडिया प्लेस में कभी ऐसे एक दूसरे के टक्कर मारे बिना नहीं चल सकते थे, सारे शॉप्स खाली है और ये सबका घर चलना है। उसके लिए तो खैर मैम, जैसे हम लोग GIP में हैं तो हम भी प्रयत्न कर रहे हैं, हमारे शमीम भाई जो हैं जी जी वो भी लगे हुए हैं, और आपसी कोऑर्डिनेशन से हम आपको जो आपने पहले देखा है, हम ये महसूस करते हैं कि आने वाले 15-20 दिन महीने में वैसी सिचुएशन आ जाएगी जहाँ पे धक्का मुक्की होती रहेगी। अच्छा अच्छा, अच्छी बात है। वो अलग बात है कि सोशल डिस्टेंसिंग को ध्यान में रखते हुए ये डिस्टेंस मेंटेन रखा जाएगा, लेकिन क्राउड वैसा ही रहेगा। नहीं नहीं नहीं, वो बहुत ज़रूरी है। और जहाँ तक आपने पूछा इकोनॉमी के लिए, हमें सब जगह जो जितना हमारे इनकम आ रहे उस हिसाब से हम खर्चा अगर करें, और हम थोड़े टाइम के लिए, हमेशा तो नहीं रहेगा इसे, हम इससे पहले बहुत खुल के शॉपिंग करते थे, खुल के खर्चे करते थे, लेकिन अभी जब तक ये सारे कुछ सेटल नहीं होता, क्योंकि कमाने वाला एक हो गया, जहाँ पर जिस घर में चार लोगों का नौकरी था अभी एक जने का नौकरी है, हमें उसी से ही चलाना है, उसमें एजुकेशन है, लोगों का EMI जाना है, कार का किस्त जाना है, बड़े सारे समस्या है। अगर बोलने शुरू करूँ तो नेवर एंडिंग है हमारे डिमांड्स, बट थिंक पॉजिटिव। कोरोना के लिए जितना कोरोना को भगा सकते हैं हम, जितने ये सारी चीज़ें, ये तीन चीज़ें, सोशल डिस्टेंसिंग, वॉश योर हैंड्स एंड वेयर मास्क एंड घर ही रहो, घर में जरूर, घर से तभी निकलो जब आपको बहुत ज़रूरत है, बस यही है, इससे ज़्यादा तो कुछ कहना नहीं चाहूँगी। देख के सुनीता ने भी मास्क पहन लिया। थैंक यू। मैंने सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन की हुई थी। और नहीं नहीं, देखो के लिए कोई प्रोग्राम मैम आपका और सोशल सर्विसेज में आप क्या करना चाह रहे हैं? अभी हमारे जो सबसे लेटेस्ट जो चल रहे वो है कि फॉर द स्ट्रीट चिल्ड्रेन, आई एम एसोसिएटेड विद ए ग्रुप ऑफ डिस्ट्रेस मैनेजमेंट कलेक्टिव, उसमें हम लोग 2,500 किड्स को ब्लैंकेट एंड बिकॉज इट इज़ क्रिसमस सीजन, तो उनको ये जताना है कि सांडा इज़ फॉर ऑल, सांडा क्लोज का ही क्रिसमस में चलते हैं, तो ब्लैंकेट्स एंड स्मॉल केक, कोशिश जारी है, हम सबसे इकट्ठा कर रहे हैं सामान और कई लोग आगे आके दे रहे, और थोड़े सी खुशी उनके चेहरे में भी दिख जाए, बस इतनी है आशा करती हूँ कि वो भी सफल हो जाएंगे। जी जी, नहीं बिल्कुल, आप अपने उसमें सफल होंगे, और आप जितना एक्टिव हैं उसके लिए हम अपनी तरफ से एक छोटा सा फेलिसिटेशन लेटर आपको दे रहे हैं रेशम ग्रुप की तरफ से। थैंक यू। और छोटा सा मोमेंटो।